ଓକେ, ତ ଆଜିର ଟପିକ୍ ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ଗୁଡ୍ ଇଭିନିଂ ଟୁ ଅଲ୍ ଅଫ୍ ୟୁ। ସୋ ବେଶୀ ପିଲା ଜଏନ୍ କରିନାହାନ୍ତି, ବଟ୍ ଆମେ ତ କାହାକୁ ୱେଟ୍ କରିବାନି, ଆମେ ଯେତିକି ଟାଇମ୍ ଅନୁସାରେ ଆମକୁ ପଢ଼ିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ଓକେ, ତ ସେଥିପାଇଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ଯେଉଁ ଚାପ୍ଟର 27 କାଲି ଯେଉଁ ପଢ଼ିଥିଲେ ଆମେ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନାଲ୍ ମେଜର ଯେଉଁ ପଢ଼ିଥିଲେ, ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନାଲ୍ ମେଜର ଏକ୍ସଟେନସନ୍ ପାର୍ଟ ହେଲା ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍। ସୋ ଇଣ୍ଡିଆରେ ଆମର ଯେଉଁ ସବୁ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍ ଅଛି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟକୁ ନେଇକି, ଆମର ଯେଉଁ ଏନ୍ଭାରମେଣ୍ଟ ରିଲେଟେଡ୍ ସେଇ ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ାକୁ ହିଁ ଆମେ ଏଥିରେ ପଢ଼ିବା। ଓକେ, ସେ ବହୁତ ଛୋଟ ଚାପ୍ଟର, 4 ପେଜ୍ର ଚାପ୍ଟର ଏଇଟା, 4 ପେଜ୍ ମାନେ ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ଖତମ ହେଇଯିବ। ସୋ ତାପରେ ଆମେ ଡିସକସ୍ କରିବା 365ର କିଛି ପାର୍ଟକୁ ଡିସକସ୍ କରିବା। ଦେନ୍ ଯଦି ଟାଇମ୍ ହେବ, ଏପ୍ରିଲ ମନ୍ଥର ଯେଉଁ ଇନଷ୍ଟା ଅଛି, ଇନଷ୍ଟା କରେଣ୍ଟ ଆଫେୟାର, ସେଥିରେ ଗୋଟେ ସେକ୍ସନ୍ ଯଦି କହିବ, ଯିଏ ଚାହିଁବ କେଉଁ ପାର୍ଟଟା ବୁଝିପାରୁନ, ତାହେଲେ ଆମେ ଏଇଟା ଡିସକସ୍ କରିବା। ଓକେ, ସୋ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦେଖ, ଚାପ୍ଟର ନମ୍ବର 27, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମର ବଡି ଅଛି ଆନିମାଲ ୱେଲଫେୟାର ବୋର୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ। ସୋ ଆନିମାଲ ୱେଲଫେୟାର ବୋର୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ, ଯେତେବେଳେ ଏଇ ବଡି ସବୁ ପଢ଼ିବ, ଏଇ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍ ସବୁ ପଢ଼ିବ, ସବୁବେଳେ ମନେ ରଖିବ ଯେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ପର୍ଟିକୁଲାର କ'ଣ ଅଛି ନା, ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଆକ୍ଟକୁ ମେନସନ୍ କରିକି ବା ଆକ୍ଟକୁ ବେସ୍ କରିକି ଏଇ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍ ମାନେ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ହେଇଛନ୍ତି। ଓକେ, ସୋ ଫାର୍ଷ୍ଟ ସେଇ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍ ହେଲା ଆନିମାଲ ୱେଲଫେୟାର ବୋର୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ। ତ ଆମେ ଏଇଥିରେ ଏଇ ଯେଉଁ ଚାପ୍ଟରରେ କ'ଣ ପାଇଁ ଏଇଟା ଫାର୍ଷ୍ଟରେ ଅଛି ନା, 1962ରେ ଏଇଟା ସେଟଅପ୍ ହେଇଛି। ଓକେ, ସୋ 1962ରେ ସେଟଅପ୍ ହେଇଛି ମାନେ 1962 ଆଗରୁ ଗୋଟେ ପର୍ଟିକୁଲାର ଆକ୍ଟ ଥିବ, ସୋ ସେଇ ଆକ୍ଟରେ ସେ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ହେଇଥିବ। ସେଥିପାଇଁ ଦେଖ ଲେଖା ହେଇଛି, କ'ଣ ଲେଖା ହେଇଛି ନା, ଜଣେ ପାର୍ଟି କରୁଥିଲେ ଶିକ୍ଷା। ଓକେ, ସୋ ପ୍ରିଭେନ୍ସନ୍ ଅଫ୍ କ୍ରୁଏଲିଟି ଟୁ ଆନିମାଲ୍ସ ଆକ୍ଟ 1962 ଯେଉଁ ଅଛି, 60 ଯେଉଁ ଅଛି, ସେଇ ଆକ୍ଟକୁ ବେସ୍ କରିକି ଏଇ ବଡି ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ହେଇଛି। ସୋ ୟାର କାମ କ'ଣ ନା, ପ୍ରମୋଟ୍ସ ଆନିମାଲ ୱେଲଫେୟାର ଇନ୍ ଦା କଣ୍ଟ୍ରି। ସୋ ଆନିମାଲ ମାନଙ୍କର ୱେଲଫେୟାରକୁ ଦେଖିକି ଏଇ ଏଇ ବଡି ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ହେଇଛି। ସୋ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଯେତେବେଳେ ଷ୍ଟାର୍ଟଅପ୍ ହେଇଥିଲା, ଶ୍ରୀମତୀ ରୁକ୍ମଣୀ ଦେବୀ ଅରୁନ୍ଧଲେ। ଓକେ, ସୋ ଶ୍ରୀମତୀ ରୁକ୍ମଣୀ ଦେବୀ ଅରୁନ୍ଧଲେ ଇଏ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଥିଲେ, ଇଏ ବହୁତ ସାରା ଟ୍ରାଏ କରିକି ଏଇ ବଡି ସେଟଅପ୍ କରିଥିଲେ। ଆଉ ମନେ ରଖିବ, ଏଇ ଆନିମାଲ ୱେଲଫେୟାର ବୋର୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆର ହେଡ଼କ୍ୱାର୍ଟର ହେଲା ଚେନ୍ନାଇ। ଓକେ, ସୋ ଚେନ୍ନାଇରେ ୟାର ହେଡ଼କ୍ୱାର୍ଟର, ତେଣୁ ଏଇଟା କନଫ୍ୟୁଜ୍ ହେବନି, ଚେନ୍ନାଇରେ ଏଇଟା ହେଡ଼କ୍ୱାର୍ଟର। ଦେନ୍ ବେସିକାଲି ସେ 20 ଇୟର୍ ଯାଏଁ ରହିଥିଲେ, ତାଙ୍କ ପୁରା 20 ଇୟର୍ ଯାଏଁ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ହୋଇକି ରହିଥିଲେ। ସୋ ଆମେ ଦେଖିବା ଶ୍ରୀମତୀ ରୁକ୍ମିଣୀ ଦେବୀ ଅରୁନ୍ଧଲେ କିଏ। ଓକେ, ସେ ପିକ୍ଚର୍ ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଏଇଟା ପିକ୍ଚର୍, ତ ଏଇଠି ଦେଖ, ଏଇଠି ଲେଖା ହେଇଛି, ତମକୁ ଭିଜିବୁଲ୍ ହେଉନଥିବ ଠିକ୍ସେ, ବଟ୍ ଏଇଠି ଦେଖ ଲେଖା ହେଇଛି, ୱାଜ୍ ଆନ୍ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ଥିଓସିଷ୍ଟ ଡ୍ୟାନ୍ସର ଆଣ୍ଡ କୋରିଓଗ୍ରାଫର ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ କ୍ଲାସିକାଲ ଡ୍ୟାନ୍ସ ଅଫ୍ ଭାରତନାଟ୍ୟମ ଆଣ୍ଡ ଆକ୍ଟିଭିଷ୍ଟ ଫର୍ ଆନିମାଲ ୱେଲଫେୟାର। ଓକେ, ସୋ ତାଙ୍କର ବର୍ନ ହେଇଥିଲେ 1904ରେ, ତାପରେ ଡେଥ୍ ହେଲା ତାଙ୍କର 1986, ମାନେ ସେଇ ଟାଇମ୍ ପିରିୟଡ଼ରେ ସେ ଚେୟାରମ୍ୟାନ୍ ଥିଲେ। ଓକେ, ସୋ ସେଇ ତାକୁ ଜଷ୍ଟ ୟାକୁ ରିଲେଟ୍ କରିପାରିବ ଏଇ ଚାପ୍ଟର। ତ ତାର ଫଙ୍କସନ୍ ସିମ୍ପୁଲ ଫଙ୍କସନ୍, ଯେମିତି ଆମର ଯେଉଁ ଆନିମଲ୍ ୱେଲଫେୟାରକୁ ନେଇକି ତାର ଯେତେ ରିଲେଟେଡ୍ ଫଙ୍କସନ୍ ସବୁ ଅଛି, ତ ଏଥିରେ ଦେଖ, କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଷ୍ଟଡି ଆଣ୍ଡ ଆଡ଼ଭାଇସ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟକୁ ଆଡ଼ଭାଇସ୍ କରିବ କିଛି ଆମେଣ୍ଡମେଣ୍ଟ ଯଦି ଦରକାର ହେବ। ଏଇ ଯେଉଁ ଆକ୍ଟ ଅଛି, ଆମର କ'ଣ ଆକ୍ଟ ଅଛି, କ୍ରୁଏଲିଟି ଟୁ ଆନିମଲ୍ ଆକ୍ଟ, ତାର ଯଦି ଆମେଣ୍ଡମେଣ୍ଟ ଥିବ ତାକୁ ରେଫର୍ କରିବ, କିମ୍ବା ଅଲଗା ଏନ୍ଭାରମେଣ୍ଟାଲ ଆକ୍ଟ ଯେଉଁ ଅଛି, ଆମେ ଦେଖିଥିଲେ ଲାଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଯେଉଁ ପଢ଼ିଥିଲେ ଆମର କ'ଣ, ଏଇଟା ୱାଇଲ୍ଡ ଲାଇଫ୍ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ଆକ୍ଟ, ୱାଇଲ୍ଡ ଲାଇଫ୍ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ଆକ୍ଟରେ ବହୁତ ସାରା ଆମେଣ୍ଡମେଣ୍ଟ ହେଇଛି। ସୋ ସେଇଟା କିଏ ଆମେଣ୍ଡମେଣ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ରେକମେଣ୍ଡ କରୁଛି ନା, ଏଇ ଆନିମଲ୍ ୱେଲଫେୟାର ବୋର୍ଡ ରେକମେଣ୍ଡ କରୁଛି। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ତାର ଅବଜେକ୍ଟ, ନେକ୍ସଟ ଅବଜେକ୍ଟିଭ ଆମେ ଦେଖିବା, ଟୁ ଆଡଭାଇଜ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅନ୍ ଏନି ଲୋକାଲ ଅଥରିଟି ଅର୍ ଅଦର ପର୍ସନ୍ ଅନ୍ ଇମ୍ପ୍ରୁଭମେଣ୍ଟ ଇନ୍ ଦ ଡିଜାଇନ୍ ଅଫ୍ ଭେହିକିଲ୍ ସୋ ଆଜ୍ ଟୁ ଲେସେନ୍ ଦ ବର୍ଡନ୍ ଅନ୍ ଡ୍ରଟ୍ ଆନିମଲ୍। ସୋ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଦେଖିବ, ବହୁତ ସାରା ଆନିମଲ୍ ଅଛନ୍ତି, ବେସିକାଲି ତାଙ୍କୁ ଆମେ କ'ଣ କରନ୍ତି ନା, ସେଇ ଯେଉଁ ଭେହିକିଲ୍ ମାନଙ୍କର ବୋହିକି ନିଅନ୍ତି। ଓକେ, ଇଭେନ୍ ଅକ୍ସେନ୍ ଫକ୍ସେନ୍ ସବୁ ଅଛି ଅଛି ସୋ ତାଙ୍କର ସେଇ ଯେଉଁ ଲୋକାଲ ଅଥରିଟିକୁ ସେ ଆଡ଼ଭାଇଜ୍ କରନ୍ତି ଯେ ଯେଉଁ ଭେହିକିଲ୍ରେ ସେମାନେ ଯାଉଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ୱେଟ୍ ଏତିକି ଥିବା ଦରକାର, ଏତିକି କ୍ୟାରିଂ କାପାସିଟି ଥିବା ଦରକାର, ଏଇସବୁ ଜିନିଷ ଚେକ୍ କରୁଛନ୍ତି। ବେସିକାଲି ଆନିମାଲର ୱେଲଫେୟାର ପାଇଁ ଏଇଭଳି କାମ କରୁଛି। ତାପରେ ଏଇଟା ଆଉ ସେମିତି କିଛି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ପଏଣ୍ଟ ନାହିଁ। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ପାର୍ଟକୁ ଦେଖିବା, ଏଥିରେ ଦେଖ, ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ପାର୍ଟ ଅଛି ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଜୁ ଅଥରିଟି। ଓକେ, ତ ଏଇ ଯେଉଁ ଆନିମାଲ ୱେଲଫେୟାର ବୋର୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଭିତରେ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା, ଟୋଟାଲ 28 ମେମ୍ବର ଅଛନ୍ତି, ଦାଟ ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ମେମ୍ବର ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ଟର୍ମ ହେଲା କେତେ, 3 ଇୟର୍ ଯାଏଁ ସମସ୍ତଙ୍କର ଟର୍ମ। ତାପରେ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଜୁ ଅଥରିଟି, ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଜୁ ଅଥରିଟି ଦେଖ,
ଏଇଟା ବି ସେମିତି ୱାଇଲ୍ଡ ଲାଇଫ୍ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ଆକ୍ଟ ଯେଉଁ ହେଇଥିଲା 1991, ତ ଅରିଜିନାଲ୍ ୱାଇଲ୍ଡ ଲାଇଫ୍ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ଆକ୍ଟ କେବେ ହେଇଥିଲା 1972। ସୋ 1972 ଆକ୍ଟକୁ ଆମେଣ୍ଡମେଣ୍ଟ ଯେତେବେଳେ ହେଲା 1991ରେ, ସେତେବେଳେ ଯାଇକି ଆମର କ'ଣ ହେଲା ନା ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଜୁ ଅଥରିଟି ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶମେଣ୍ଟ ହେଲା। ସୋ ଏଇଟା ଲେଖା ହେଇଛି ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଟୁ କନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ ଆନ୍ ଅଥରିଟି ନୋନ୍ ଆଜ୍ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଜୁ ଅଥରିଟି। ସୋ ଏହାର କାମ କ'ଣ ନା ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଆଉ ଫଙ୍କସନିଂ ଅଫ୍ ଦ ଜୁ। ଓକେ, ଚିଡ଼ିଆଖାନା ବା ଯେଉଁ ଆମେ ଦେଖୁଛେ ନନ୍ଦନକାନନ ଯେଉଁ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଅଛି, ସୋ ଜୁ ମାନଙ୍କର ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ବା ଫଙ୍କସନିଂ ପାଇଁ ସେଥିରେ ରେଗୁଲେଟରୀ ବଡି କିଏ, ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଜୁ ଅଥରିଟି। ସୋ ଏକର୍ଡିଂ ଟୁ ଦ ପ୍ରୋଭିଜନ ଅଫ୍ ଦିସ୍ ଚାପ୍ଟର ଓନ୍ଲି ସଚ୍ ଜୁ ହ୍ୱିଚ୍ ୱେଲ୍ ଅପରେଟେଡ୍ ଇନ୍ ଆକର୍ଡାନ୍ସ ୱିଥ୍ ନର୍ମ ଆଣ୍ଡ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ପ୍ରେସ୍କ୍ରାଇବ୍ ବାଇ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଜୁ ଅଥରିଟି ଉଡ୍ ବି ଗ୍ରାଣ୍ଟେଡ୍ ରେକଗ୍ନାଇଜେସନ୍ ଟୁ ଅପରେଟ୍ ବାଇ ଦ ଅଥରିଟି। ଓକେ, ସୋ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଜୁ ଅଥରିଟିର ବେସିକ୍ ଫଙ୍କସନ୍ ହେଲା କ'ଣ ନା, ସେ କେଉଁ ଆମେଣ୍ଡମେଣ୍ଟ ଆକ୍ଟରେ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ହେଇଥିଲା ଆଉ ତା'ର ଫଙ୍କସନ୍ କ'ଣ, ଏତିକି ତୁମକୁ ଜାଣିବାର ଅଛି। ତ ତାପରେ ଫଙ୍କସନ୍ ମାନେ ବହୁତ ସାରା ଫଙ୍କସନ୍ ଅଛି, ତ ଜୁ ମାନଙ୍କୁ ବେସିକାଲି ଆମର ଯେଉଁ ଗୋଟେ ଜୁରେ କେତେ ତାଙ୍କର ମିନିମମ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ କେତେ ଦରକାର, ସେଥିରେ କେତେ ଆନିମଲ୍ ରହିବା ଦରକାର, ଭେଟନାରୀ କେତେ କେୟାର କେମିତି ରହିବା ଦରକାର, ଆଉ ଫଙ୍କସନିଂ ଯେଉଁ ଅଛି ତାକୁ ଆସେସମେଣ୍ଟ କରିବ, ଇଭାଲୁଏଟ୍ କରିବ, ଆଉ ଜୁ ମାନଙ୍କୁ ବେସିକାଲି ରେକଗ୍ନାଇଜ୍ ଆଉ ଡିରେକଗ୍ନାଇଜ୍ କରିବ। ସୋ ସବୁ ଟାଇପ୍ର ଆକ୍ଟିଭିଟି ରିଲେଟେଡ୍ ଟୁ ଜୁ ଇଜ୍ ଡନ୍ ବାଇ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଜୁ ଅଥରିଟି। ତାପରେ ଆଉ ଥରେ ଏଇ ଯେଉଁ ପାୱାର ଅଛି, ଦେଖ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଜୁ ଅଥରିଟିର ଆଉ କ'ଣ କ'ଣ ପାୱାର ଅଛି ନା, ଜୁ ମାନଙ୍କୁ ରେକଗ୍ନାଇଜେସନ୍ କରିବ ଯେଉଁଟା ଆମେ ଦେଖିଲେ, ତାପରେ ପରମିସନ୍ ଫର୍ ଆକ୍ୱିଜିସନ୍ ଅଫ୍ ୱାଇଲ୍ଡ ଅର୍ କ୍ୟାପ୍ଟିଭ୍ ଆନିମଲ୍। ତ ଏଇ ଯେଉଁ ୱାଇଲ୍ଡ ଆଉ କ୍ୟାପ୍ଟିଭ୍ ଆନିମଲ୍କୁ ଆକ୍ୱିଜ୍ କରିବା ପାଇଁ କ'ଣ ଦରକାର, ଗୋଟେ ପରମିସନ୍ ଦରକାର, ତ ସେଇ ପରମିସନ୍ କିଏ ଦେବ, ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଜୁ ଅଥରିଟି ଦେବ। ତାପରେ କଗ୍ନିଜେନ୍ସ ଅଫ୍ ଅଫେନ୍ସେସ୍, ଗ୍ରାଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଲାଇସେନ୍ସ, ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଓନରସିପ୍, ରେକଗ୍ନାଇଜେସନ୍ ଏଟସେଟ୍ରା। ସୋ ଆମେ ଦେଖିଲେ କ'ଣ ନା, ଆନିମାଲ ୱେଲଫେୟାର ବୋର୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଦେଖିଲେ, ତାପରେ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଜୁ ଅଥରିଟିକୁ ଦେଖିଲେ। ତ ଏବେ ଆମେ ଦେଖିବା ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଜୁ ଅଥରିଟିକୁ ଦେଖିଲା ପରେ, ତାପରେ ଆମେ ଦେଖିବା ନ୍ୟାସନାଲ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ଅଥରିଟି। ସୋ କିଏ ଜାଣିଛ ନ୍ୟାସନାଲ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ଅଥରିଟି ଯେଉଁ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ ହେଇଛି, ଏଇଟା କେଉଁ ଆକ୍ଟରେ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ ହେଇଥିବ, କିଏ କହିପାରିବ? ନ୍ୟାସନାଲ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ଆକ୍ଟ ସୋ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ଆକ୍ଟ ଯେଉଁ ହେଇଥିଲା 2002ରେ ଏଇଟା ହେଇଥିଲା। ସୋ ନ୍ୟାସନାଲ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ଆକ୍ଟ ଅନୁସାରେ ଏଇ ଯେଉଁ ନ୍ୟାସନାଲ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ଅଥରିଟି ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ ହେଇଛି, ଯେମିତି ଆମେ ଦେଖିଲେ ଆନିମାଲ ୱେଲଫେୟାର ବୋର୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆର ହେଡ଼କ୍ୱାର୍ଟର ଯେମିତି ଚେନ୍ନାଇ, ଆମର ନ୍ୟାସନାଲ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ଅଥରିଟିର ହେଡ଼କ୍ୱାର୍ଟର ବି ଚେନ୍ନାଇ, ଏଇଟା ମନେ ରଖିବ। ଓକେ, ସୋ ବେସିକାଲି ତାକୁ ଆମେ ଯଦି ଦେଖିବା, ନ୍ୟାସନାଲ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ଅଥରିଟି ଇଜ୍ ଅଲସୋ ଏ ଷ୍ଟାଚ୍ୟୁଟାରୀ ଅଟୋନମସ୍ ବଡି। ସୋ ଏହାର କାମ କ'ଣ ନା, ଫେସିଲିଟେଟ୍ କରିବ, ରେଗୁଲେଟରୀ ଫଙ୍କସନ୍ କରିବ, ଆଉ ଆଡଭାଇଜରି ଫଙ୍କସନ୍ କରିବ। କାହାକୁ କାହାକୁ ନେଇକି ଫଙ୍କସନ୍ କରିବ ନା, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆକୁ ନେଇକି, କନଜରଭେସନ୍ ଇସ୍ୟୁ ହଉ କି ସଷ୍ଟେନେବୁଲ୍ ୟୁଜ୍ ଅଫ୍ ବାୟୋଲୋଜିକାଲ ରିସୋର୍ସେସ୍ ହଉ କି ଫେୟାର୍ ଆଣ୍ଡ ଇକ୍ୱିଟେବୁଲ୍ ସେୟାରିଂ ଅଫ୍ ବେନିଫିଟ୍ ଏରାଇଜିଂ ଆଉଟ୍ ଅଫ୍ ୟୁଜ୍ ଅଫ୍ ବାୟୋଲୋଜିକାଲ ରିସୋର୍ସ ହଉ। ସୋ ଏଇ ଯେଉଁ ବେସିକାଲି ଆମେ ଯେଉଁ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟିକୁ ନେଇକି ଯେଉଁ କନଭେନ୍ସନ୍ ପଢ଼ିଥିଲେ, ସୋ ସେଇ କନଭେନ୍ସନ୍ରେ ଆମର ତିନିଟା ଅବଜେକ୍ଟିଭ୍ ଥିଲା। ସୋ ସେଇ ସେଇ ଅବଜେକ୍ଟକୁ ସେଇ ଅବଜେକ୍ଟକୁ ସେ କ'ଣ କରିବ, ସେ ଫୁଲଫିଲ୍ କରିବ ବା ତା ଟାର୍ଗେଟ୍ ଏଇଥିରେ ଏଇ ତିନିଟା ଜିନିଷକୁ ହିଁ ସରାଉଣ୍ଡିଂ ହେଇକି ରହିବ। ସୋ ସେଇ ଅବଜେକ୍ଟିଭ୍ ଦେଖ ସେଇ ସେଇ ଜିନିଷ ଲେଖା ହେଇଛି। ତାପରେ ଆଉ ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଜିନିଷ, ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କାମ କ'ଣ ନା, ଇଏ ଯେଉଁ ଇଣ୍ଟେଲେକ୍ଚୁଆଲ ପ୍ରପର୍ଟି ରାଇଟ୍ ଯେଉଁ ଅଛି ବେସିକାଲି ବାୟୋଲୋଜିକାଲ ରିସର୍ଚ୍ଚ ମାନଙ୍କର, ତାହେଲେ ତାକୁ କିଏ ପରମିସନ୍ କିଏ ଦେବ ନା, ନ୍ୟାସନାଲ ବାୟୋଲୋଜିକାଲ ଅଥରିଟି ଇଜ୍ ଦ ବଡି ହୁ ଗିଭ୍ ପରମିସନ୍। ତ ଏଠି ଲେଖା ହେଇଛି ଏନି ବଡି ସିକିଂ ଏନି କାଇଣ୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଟେଲେକ୍ଚୁଆଲ ପ୍ରପର୍ଟି ରାଇଟ୍ ଅନ୍ ଏ ରିସର୍ଚ୍ଚ ବେସ୍ଡ ଅନ୍ ବାୟୋଲୋଜିକାଲ ରିସର୍ଚ୍ଚ ଅର୍ ନଲେଜ୍ ଅବଟେନ୍ ଫ୍ରମ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ହାଜ୍ ଟୁ ଅବଟେନ୍ ପ୍ରାୟର ଆପ୍ରୁଭାଲ୍ ଅଫ୍ ଏନ୍ବିଏ। ସୋ ସପୋଜ୍ ମୁଁ ମୁଁ ଗୋଟେ ସ୍କଲାର, ମୁଁ PhD ସ୍କଲାର, ମୁଁ ଯଦି ଗୋଟେ ରିସର୍ଚ୍ଚ କଲି ବାୟୋଲୋଜିକାଲ ରିସର୍ଚ୍ଚକୁ ବେସ୍ କରିକି ଇଣ୍ଡିଆରେ, ତାହେଲେ ମୁଁ ଯଦି ସେ ସେଇ ରିସର୍ଚ୍ଚକୁ ବେସ୍ କରିକି ମୁଁ ଆଇପି ପାଇଁ ଆପ୍ଲାଏ କରିବି, ତାହେଲେ ଇଏ ଆଗ ମୋତେ ପରମିସନ୍ ଦେବା ଦରକାର। ଓକେ, ତାପରେ ଦେଖ ଏନ୍ବିଏ ୱିଲ୍ ଇମ୍ପୋଜ୍ ବେନିଫିଟ୍ ସେୟାରିଂ କଣ୍ଡିସନ୍ ଦେନ୍ ଇକ୍ୱିଟେବୁଲ୍ ସେୟାରିଂ ଅଫ୍ ବେନିଫିଟ୍ ଅଫ୍ ଏରାଇଜିଂ ଫ୍ରମ୍ ୟୁଜ୍ ଅଫ୍ ବାୟୋଲୋଜିକାଲ ରିସୋର୍ସେସ୍। ସୋ ଯେତେ ସବୁ ବାୟୋଲୋଜିକାଲ ରିସୋର୍ସେସ୍ ହେଉଛି, ତା'ର ଯେଉଁ ବେନିଫିଟ୍ ଆସୁଛି ତାକୁ ଆମେ କେମିତି ସମାନ ଭାବରେ ପାଇବା ବା ଇକ୍ୱିଟେବୁଲ୍ ସେୟାର ହେଇପାରିବ ତାକୁ ଇଏ ରେକଗ୍ନାଇଜ୍ କରୁଛି। ସୋ ସେଇ ଫଙ୍କସନ୍ ବି ସେଇ ଜିନିଷ ଅଛି, କନଜରଭେସନ୍ ଅଫ୍ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି। ତାପରେ ଷ୍ଟେଟ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟକୁ ଆଡ଼ଭାଇଜ୍ କରିବ ଇନ୍ ସିଲେକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଏରିଆଜ୍ ଅଫ୍ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ଇମ୍ପୋର୍ଟାନ୍ସ ଟୁ ବି ନୋଟିଫାଏଡ୍ ଆଜ୍ ହେରିଟେଜ୍ ସାଇଟ୍ ଆଣ୍ଡ ମେଜର୍ସ ଫର୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ସଚ୍ ହେରିଟେଜ୍ ସାଇଟ୍। ତ ଏଇଥିରୁ ତୁମେ ଦେଖିବ, ରେଫର୍ କରିପାରିବ ଯେ ଆମେ ବହୁତ ସାରା ଦେଖ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟେଡ୍ ଏରିଆ ମାନେ କ'ଣ କହୁଛେ, ନ୍ୟାସନାଲ ପାର୍କ, ୱାଇଲ୍ଡ ଲାଇଫ୍ ସେଞ୍ଚୁରି, ଟାଇଗର ରିଜର୍ଭ, ଲାୟନ୍ ରିଜର୍ଭ, ଏଲିଫେଣ୍ଟ ରିଜର୍ଭ ନା ନାହିଁ, ବଟ୍ ଆମେ ଯଦି ଦେଖିବା ଏଥିରେ ଗୋଟେ ଆଉ ଗୋଟେ ଟର୍ମ ଅଛି, ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ହେରିଟେଜ୍ ସାଇଟ୍। ଓକେ, ସୋ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ହେରିଟେଜ୍ ସାଇଟ୍କୁ ନୋଟିଫାଏ କିଏ କରେ ନା, ଷ୍ଟେଟ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ନୋଟିଫାଏ କରେ। ସୋ ତା'ର ତାକୁ କିଏ ଆଡ଼ଭାଇଜ୍ କରେ ନା, ନ୍ୟାସନାଲ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ଅଥରିଟି। ସୋ ଆମେ ଦେଖିବା ଆମ କଣ୍ଟ୍ରିରେ ବାୟୋଡାଇଭର୍ସିଟି ହେରିଟେଜ୍ ସାଇଟ୍
बायोडायवर्सिटी हेरिटेज साइट कौन कौन अच्छी। सो देखो कौन कौन सब बायोडायवर्सिटी हेरिटेज साइट अच्छी। देखो फास्ट देखो ये लिखा है टिके टिके भल से विजिबल हो न थियो बट ट्राई करो देखिया भाई। नालूर तामारिन ग्रोव ओके। सो नेम ऑफ द साइट देखो इट इज ए साइट नालूर तामारिन ग्रोव। तो यहाँ कौटी अच्छी बांगालोर अच्छी ओके। सो बांगालोर अच्छी तो यहाँ जस्ट खाली एति मन रख। आउ इट इज पॉपुलरली बिलीव टू बी ए रिलिक ऑफ चोलो डायनेस्टी। तापर डिटेल तुम देखिपर मुझे सेयार कर ग्रुप रे। तापर देखो हग हग्रेकान हग्रेकान मान से बांगालुरु कौन लिखाई तालुक कादुर। तो यहाँ भी सही पखापाखी ओके। सो देखो कुद्रेमुख आउ भद्रा वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी या सहित आसोसीएट होती अच्छा। सो एमती कि टोटाल के अच्छी ना टोटाल 18 बायोडायवर्सिटी हेरिटेज साइट अच्छी। तो ताकू तुम देखो कौ स्टेट रे बेसी अच्छी ताकू तुम चेक कर आउ पोस्ट कर ग्रुप रे। जमी देख ये तीन टाइम है महाराष्ट्र रे लंदार खरी तापरे गणेशकिन गार्डेन तापरे बम्बाडे मारिस्टिका स्वाम्प। तो ये तीन टाइम है कौन बायोडायवर्सिटी हेरिटेज साइट। तो देखो इधर देखो गवर्नमेंट देखो गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र मैंने सब गवर्नमेंट ऑफ स्टेट गवर्नमेंट मैंने सब नोटिफाई करछन्ति। मध्यप्रदेश रो सेमती देखो पाटला पाटलकोट आउ केरला रो आश्रामम ओके। सो यही सब जिनस को तुम जस्ट खाली मन रखा दरकार। तापर देख यही सब जिन सेम जिन आपर देख यो आम स्टेट सब सब स्टेट गोटे गोटे बायो स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड अच्छे ओके। सो से स्टेट बायोडायवर्सिटी काम कौन ना फोकस ऑन एडवाइजिंग स्टेट गवर्नमेंट ऑन मैटर रिलेटिंग टू कंजर्वेशन ऑफ बायोडायवर्सिटी सस्टेनेबल यूज ऑफ इट्स कंपोनेंट एंड इक्विटेबल शेयरिंग ऑफ बेनिफिट एराइजिंग आउट यूटिलाइजेशन ऑफ बायोलॉजिकल रिसोर्सेज। सो अप्रूवल को रेगुलेट कर ग्रांट कर अदरवाइज रिक्वेस्ट फॉर कमर्शियल यूटिलाइजेशन ऑफ बायो सर्वे एंड बायो यूटिलाइजेशन ऑफ एनी बायोलॉजिकल रिसोर्स बाय इंडियन। तापरे स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड को छाड़ी आउ गए कौन अच्छी ना लोकल लेवल बायोडायवर्सिटी मैनेजमेंट कमिटी अच्छी। सो लोकल लेवल बायोडायवर्सिटी मैनेजमेंट कमिटी कौन कर ना प्रमोटिंग कंजर्वेशन सस्टेनेबल यूज एंड डॉक्यूमेंटेशन ऑफ बायोलॉजिकल डायवर्सिटी एंड क्रॉनिक लिंक नॉलेज रिलेटिंग टू बायोलॉजिकल डायवर्सिटी। तापरे वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल ब्यूरो। सो आम सब तीन टाइम जो डिस्कस कले फास्ट देख जस्ट खाली रिव्यू कर एनिमल वेलफेयर बोर्ड ऑफ इंडिया हेडक्वार्टर चेन्नई को एक्ट को बेस करके क्रुएलिटी टू एनिमल एक्ट 1960। सेंट्रल जू अथॉरिटी तार हेडक्वार्टर आम पढ़ी ना बट से दिल्ली में बोधे चेक कर। सो ये देख कौ आक्ट को ना अमेंडमेंट टू द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन आक्ट 1991। तापर नेशनल बायोडायवर्सिटी अथॉरिटी यहाँ सेमती क्या बेस करके नेशनल बायोडायवर्सिटी अथॉरिटी आक्ट बायोडायवर्सिटी अथॉरिटी आक्ट 2002 को बेस करके यार हेडक्वार्टर भी चेन्नई। तापर आम देखिले एवं आम देखा वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल ब्यूरो। सो वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल ब्यूरो को भी एटा भी गोटे आक्ट को बेस करके एनाक्टमेंट होती है कौन कौन आम वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन आक्ट 1972। सो 1972 रे सिना ये एनाक्टमेंट होता बट वाइल्ड लाइफ कंट्रोल ब्यूरो वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल ब्यूरो के एस्टाब्लीशमेंट होता ना 6 जून 2007। सो यार काम कौन आम देखा फास्ट कौन कौन ना कलेक्शन coalition and intelligence and its dissemination and establishment of centralized wildlife crime data bank okay. So wildlife crime ko control kariya pai ei body actually establish hei chi. So wildlife crime ko jo jete sab nei ki amro crime achi taku nei ki gote kon karibo repository karibo itre. So wildlife crime data bank taku kahuchanti. So various enforcement authority sahito se coordinate karibo tapre various international convention or protocol ko nei ki taro jo jete sab obligation thibo taku implement karibo. सो ए टाइप रो बेसिकली वाइल्ड लाइफ क्राइम को से कंट्रोल करिवो। इवन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को से एडवाइस करिवो ऑन इश्यूज रिलेटिंग टू वाइल्ड लाइफ क्राइम हैविंग नेशनल एंड इंटरनेशनल रैम्पिफिकेशन एंड सजेस्ट चेंजेस रिक्वायर्ड इन रिलेवेंट पॉलिसीज एंड लॉ फ्रॉम टाइम टू टाइम। सो यार देखिवो एक्चुअली वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल ब्यूरो रो हेडक्वार्टर कोठी तुम चेक करिवो। तापर देखो नेक्स्ट ला नेशनल लेक कंजर्वेशन प्लान। नेशनल लेक कंजर्वेशन प्लान ताकू किए एस्टाब्लीश कर मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट एंड फॉरेस्ट हैज बीन इम्प्लीमेंटिंग द नेशनल लेक कंजर्वेशन प्लान सिंस 2001 फॉर कंजर्वेशन एंड मैनेजमेंट ऑफ पॉल्यूटेड एंड डिग्रेडेड लेक इन अर्बन एंड सेमी अर्बन एरिया। सो अर्बन और सेमी अर्बन एरिया जिते सब पॉल्यूटेड आउ डिग्रेडेड होकर लेक सब अच्छा
ପୁଣି କନଜର୍ଭ ଓ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ନ୍ୟାସନାଲ ଲେକ୍ କନଜରଭେସନ୍ ପ୍ଲାନ୍ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶମେଣ୍ଟ ହେଇଛି। ସୋ ସେମ୍ ଜିନିଷ ସେଇ ଜିନିଷକୁ ସେ କରିଛି। ତାପରେ ଦେଖ ଏଇଠି ଲେଖା ହେଇଛି ଇନ୍ ସିତୁ ମେଜର ଗୋଟେ ଅଛି। ତ ଇନ୍ ସିତୁ ମେଜର୍ସ ଅଫ୍ ଲେକ୍ ମାନେ କ'ଣ ନା କ୍ଲିନିଂ ଅଫ୍ ସଚ୍ ଡି ସିଲ୍ଟିଂ ଡି ୱିଡିଂ ବାୟୋରିମେଡିଏସନ୍ ଏରେସନ୍ ବାୟୋ ମାନିପୁଲେସନ୍ ନ୍ୟୁଟ୍ରିଏଣ୍ଟ ରିଡକ୍ସନ୍ ୱିଦ୍ରୋୱାଲ୍ ଅଫ୍ ଆନୋକ୍ସିକ୍ ହାଇଡ୍ରୋଫିଲିୟମ୍ ଆୟନ୍ କନଷ୍ଟ୍ରକ୍ଟେଡ୍ ୱେଟଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଆପ୍ରୋଚ୍ ଆଣ୍ଡ ମେନି ଅଦର ସକ୍ସେସଫୁଲି ଟେଷ୍ଟେଡ୍ ଇକୋ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ଏଟସେଟ୍ରା ଡିପେଣ୍ଡିଂ ଅପନ୍ ଦ ସାଇଟ୍ କଣ୍ଡିସନ୍। ଦେନ୍ ଷ୍ଟ୍ରେଙ୍ଗଦେନିଂ ଅଫ୍ ବଣ୍ଡ ଲେକ୍ ଫେନ୍ସିଂ ସୋର୍ଲାଇନ୍ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଏଟସେଟ୍ରା। ତ ସଲିଡ୍ ୱେଷ୍ଟ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଲେକ୍ ଫ୍ରଣ୍ଟ ଇକୋ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ପ୍ରିଭେନ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ପଲ୍ୟୁସନ୍ ଫ୍ରମ୍ ନନ୍ ପଏଣ୍ଟ ସୋର୍ସେସ୍ ବାଇ ପ୍ରୋଭାଇଡିଂ ଲୋ କଷ୍ଟ ସାନିଟେସନ୍। ଆଜି ଆଜି ଯେଉଁ ଭିଜନ୍ ଆଇସ୍ର ଯେଉଁ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଥିଲା ତୁମର ଥିଲା କ'ଣ ନା ନନ୍ ପଏଣ୍ଟ ସୋର୍ସକୁ ନେଇକି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଥିଲା। ସୋ ନନ୍ ପଏଣ୍ଟ ସୋର୍ସ କ'ଣ ଆଉ ପଏଣ୍ଟ ସୋର୍ସ କ'ଣ ତୁମେ ପଢ଼ିଥିବ ପଲ୍ୟୁସନ୍ ଚାପ୍ଟରରେ। ତାପରେ ଦେଖ ପଲ୍ୟୁସନ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣେନ୍ସ ଆଣ୍ଡ ପବ୍ଲିକ୍ ପାର୍ଟିସିପେସନ୍ କାପାସିଟି ବିଲ୍ଡିଂ ଟ୍ରେନିଂ ଆଣ୍ଡ ରିସର୍ଚ୍ଚ ଇନ୍ ଦ ଏରିଆଜ୍ ଅଫ୍ ଲେକ୍ କନଜରଭେସନ୍ ଏନି ଅଦର ଆକ୍ଟିଭିଟି ଡିପେଣ୍ଡିଂ ଅପନ୍ ଲୋକେସନ୍ ସ୍ପେସିଫିକ୍ ରିକ୍ୱାୟାରମେଣ୍ଟ। ସୋ ଏଇଠି ଆମେ କ'ଣ ଦେଖିଲେ ନା ୱାଇଲ୍ଡ ଆମର ନ୍ୟାସନାଲ ଲେକ୍ କନଜରଭେସନ୍ ପ୍ଲାନ୍କୁ ଦେଖିଲେ। ନେକ୍ସଟ ଆମେ ଦେଖିବା ସେକେଣ୍ଡ ଲାଷ୍ଟ ପାର୍ଟ ନ୍ୟାସନାଲ ଗଙ୍ଗା ରିଭର ବେସିନ୍ ଅଥରିଟି। ସୋ ଇଏ କ'ଣ ଆଉ ଇଏ କେମିତି ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ହେଇଛି ଆମେ ତାକୁ ଦେଖିବା। ସୋ ନ୍ୟାସନାଲ ଗଙ୍ଗା ରିଜର୍ଭ ନ୍ୟାସନାଲ ଗଙ୍ଗା ରିଭର ବେସିନ୍ ଅଥରିଟି ଯେଉଁ ଅଛି ଏଇଟା କାହା ଅଣ୍ଡରରେ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ହେଇଛି ନା ଏନ୍ଭାୟରମେଣ୍ଟ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ଆକ୍ଟ 1986 ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ହେଇଛି। ସୋ ଏଇଟା ଗୋଟେ ନୂଆ ଆକ୍ଟ। ଆମେ ଯେଉଁ ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଯେତେ ସବୁ ଦେଖିଲେ ଏନ୍ଭାୟରମେଣ୍ଟାଲ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ଆକ୍ଟକୁ ବେସ୍ କରିକି ଆଉ କ'ଣ କ'ଣ ସବୁ ପଡ଼ି ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ହେଇଛନ୍ତି ତାକୁ ତୁମେ ଚେକ୍ କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ସୋ ଯେମିତି ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ୱାଟର ଅଥରିଟି ଆମକୁ ଲାଗିବନି ଯେ ସେ ଏଇ ଯେଉଁ ଏନ୍ଭାୟରମେଣ୍ଟାଲ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ଆକ୍ଟରେ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ହେଇଛି, ବଟ୍ ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଇୟର କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଥିଲା ସେଇଟା ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ୱାଟର ଅଥରିଟି ଇଜ୍ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ ଅଣ୍ଡର ଏନ୍ଭାୟରମେଣ୍ଟ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ଆକ୍ଟ ଠିକ୍ କିମ୍ବା ଠିକ୍ ନା ଭୁଲ ତାକୁ ପଚାରିଥିଲା। ଓକେ ସୋ ତାକୁ ବେସ୍ କରିକି ତୁମକୁ ଯେଉଁ ସବୁ ଆକ୍ଟରେ ଯେଉଁ ବଡ଼ି ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶମେଣ୍ଟ ହେଇଛନ୍ତି ତାକୁ ପୁରା ନିହାତି ମନେ ରଖିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ସୋ ୟାର କାମ କ'ଣ ନ୍ୟାସନାଲ ଗଙ୍ଗା ରିଭର ବେସିନ୍ ଅଥରିଟିର ନା ତିନିଟା କାମ ତାର ଚାରିଟା କାମ ଗୋଟେ ହେଲା ପ୍ଲାନିଂ ଫାଇନାନ୍ସିଂ ମନିଟରିଂ ଆଣ୍ଡ କୋଅର୍ଡିନେଟିଂ ବଡି ଅଫ୍ ଦ୍ୟ ସେଣ୍ଟର ଆଣ୍ଡ ଷ୍ଟେଟ୍। ତ ସେଣ୍ଟର ଆଉ ଷ୍ଟେଟ୍ ଭିତରେ ସେ କ'ଣ କରିବ ନା ଏଇ କୋଅର୍ଡିନେଟିଂ ବଡି ହିସାବରେ ବି ସେ କାମ କରିବ ୱିଥ୍ ରେସ୍ପେକ୍ଟ ଟୁ ପଲ୍ୟୁସନ୍। ଓକେ ସୋ ନେକ୍ସଟ କାମ କ'ଣ ନା ଏହାର ଅବଜେକ୍ଟିଭ କ'ଣ ନା ଟୁ ଏନ୍ସିଓର ଇଫେକ୍ଟିଭ୍ ଆବେଟମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ପଲ୍ୟୁସନ୍ ବା ପଲ୍ୟୁସନ୍କୁ କେମିତି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରିବ ଆଉ କନଜରଭେସନ୍ ଅଫ୍ ରିଭର ଗଙ୍ଗା ବାଇ ଆଡପ୍ଟିଂ ଏ ରିଭର ବେସିନ୍ ଆପ୍ରୋଚ୍ ଫର୍ କମ୍ପ୍ରେହେନ୍ସିଭ୍ ପ୍ଲାନିଂ ଆଣ୍ଡ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ। ତାପରେ ଦେଖ ଦ ଅଥରିଟି ହାଜ୍ ବୋଥ୍ ରେଗୁଲେଟୋରି ଆଣ୍ଡ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟାଲ ଫଙ୍କସନ୍। ଓକେ ସୋ ଦୁଇଟା ଫଙ୍କସନ୍ ସେ କରୁଛି, ରେଗୁଲେଟୋରି ଆଉ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟାଲ ଫଙ୍କସନ୍ ରହୁଛି। ସୋ ବେସିକାଲି ଅଥରିଟି ୱିଲ୍ ଟେକ୍ ମେଜର ଫର୍ ଇଫେକ୍ଟିଭ୍ ଆବେଟମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ପଲ୍ୟୁସନ୍ ଆଣ୍ଡ କନଜରଭେସନ୍ ଅଫ୍ ଦ ରିଭର ଗଙ୍ଗା। ସେମ୍ ସେମ୍ ଜିନିଷ ଲେଖା ହେଇଛି, ଡବଲ ହେଇଯାଇଛି ଏଥିରେ। ତ ବେସିକାଲି ତାର ଅବଜେକ୍ଟିଭ କ'ଣ କ'ଣ ରହୁଛି, ଆକ୍ଟିଭିଟି ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ରିଭର ବେସିନ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ପ୍ଲାନ୍ ରେଗୁଲେସନ୍ ଅଫ୍ ଆକ୍ଟିଭିଟି ଏମ୍ ଡେଟ୍ ପ୍ରିଭେନ୍ସନ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ ଆଣ୍ଡ ଆବେଟମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ପଲ୍ୟୁସନ୍ ଇନ୍ ଗଙ୍ଗା ଟୁ ମେଣ୍ଟେନ୍ ଇଟ୍ସ ୱାଟର କ୍ୱାଲିଟି ଆଣ୍ଡ ଟୁ ଟେକ୍ ମେଜର ରିଲେଭେଣ୍ଟ ଟୁ ରିଭର ଇକୋଲୋଜି ଆଣ୍ଡ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଇନ୍ ଗଙ୍ଗା ବେସିନ୍ ଷ୍ଟେଟ୍। ତାପରେ ଆଉ କିଛି ଯଦି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ପାର୍ଟ ଅଛି ସେମିତି କିଛି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ନାହିଁ, ଏକ୍ସାମରେ ପଡ଼ିଲା ଭଳିଆ ସବୁ ନର୍ମାଲ ଜିନିଷ ତାକୁ ତୁମେ ଜଷ୍ଟ କଭର କରିବ। ତାପରେ ଦେଖ ଇସ୍ୟୁ ଡାଇରେକ୍ସନ୍ ଅଣ୍ଡର ସେକ୍ସନ୍ 5 ଅଫ୍ ଏନ୍ଭାୟରମେଣ୍ଟ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ଆକ୍ଟ 1986 ଫର୍ ପର୍ପଜ୍ ଅଫ୍ ଏକ୍ସରସାଇଜିଂ ଆଣ୍ଡ ପରଫର୍ମିଂ ଦିଜ୍ ଫଙ୍କସନ୍ ଫର୍ ଆଚିଭମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଟ୍ସ ଅବଜେକ୍ଟିଭ। ତ ସେକ୍ସନ୍ 5କୁ ଯାଇକି ତୁମେ ଚେକ୍ କରିପାରିବ ଏନ୍ଭାୟରମେଣ୍ଟାଲ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ଆକ୍ଟ 1986ରେ କ'ଣ ଅଛି। ତାପରେ ଦେଖ ନେକ୍ସଟ ଲାଷ୍ଟ ଅଛି ୱାଇଲ୍ଡ ଲାଇଫ୍ ଟ୍ରଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ। ଓକେ ସୋ ୱାଇଲ୍ଡ ଲାଇଫ୍ ଟ୍ରଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଗୋଟେ ଏନ୍ଜିଓ, ମନେ ରଖିବ ୱାଇଲ୍ଡ ଲାଇଫ୍ ଟ୍ରଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଇଜ୍ ଏ ଏନ୍ଜିଓ। ତାର କାମ କ'ଣ ନା ଟୁ କନଜର୍ଭ ନେଚର ସ୍ପେଶିଆଲି ଏଣ୍ଡେଞ୍ଜର ସ୍ପେସିସ୍ ଆଣ୍ଡ ଥ୍ରିଏଟେନ୍ ହାବିଟେଟ୍। ଓକେ ସୋ ଯେତେ ସବୁ ଆମର ଏଣ୍ଡେଞ୍ଜର ସ୍ପେସିସ୍ ଅଛନ୍ତି ତାକୁ ନେଇକି ବହୁତ ସାରା କ'ଣ କରୁଛି ନା ଏଥିରେ କେମିତି ତାକୁ କନଜର୍ଭ କରିବ ସଷ୍ଟେନେବୁଲ ୱେରେ କେମିତି ସେମାନେ ରହିପାରିବେ ସେଇ ସବୁ ଜିନିଷ ସେ କରୁଛି ପାର୍ଟନରସିପ୍ ୱିଥ୍ କମ୍ୟୁନିଟି ଆଉ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ସହିତ। ସୋ ୱାଇଲ୍ଡ ଲାଇଫ୍ ଟ୍ରଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଇଜ୍ କମିଟେଡ୍ ଟୁ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆସ୍ ୱାଇଲ୍ଡ ଲାଇଫ୍। ଇଟ୍ ଆଚିଭ୍ସ ଦିସ୍ ବାଇ ୱାର୍କିଂ ଇନ୍ ପାର୍ଟନରସିପ୍ ୱିଥ୍ ଲୋକାଲ କମ୍ୟୁନିଟି ଆଣ୍ଡ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅନ୍ ରେଞ୍ଜ ଅଫ୍ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଫ୍ରମ୍ ସ୍ପେସିସ୍ ରିହାବିଲିଟେସନ୍ ଟୁ ଦ ପ୍ରିଭେନ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଦ ଇଲିଗାଲ୍ ୱାଇଲ୍ଡ ଲାଇଫ୍ ଟ୍ରେଡ୍। ସୋ ଏବେ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆନ୍ସର୍, ଆନିମାଲ୍ ୱେଲ୍ଫେୟାର୍ ବୋର୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଇଜ୍ ଷ୍ଟାଚୁଟୋରି ବଡି ଇଜ୍ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ବାଇ ହ୍ୱିଚ୍ ଆକ୍ଟ। ସି ପ୍ରିଭେନ୍ସନ୍ ଅଫ୍ କ୍ରୁଏଲିଟି ଅଫ୍ ଆନିମଲ୍ସ 1960 ସି ସେକ୍ସନ୍ 4 ପ୍ରିଭେନ୍ସନ୍ ଅଫ୍ କ୍ରୁଏଲିଟି 1960 ପ୍ରିଭେନ୍ସନ୍ ଅଫ୍ କ୍ରୁଏଲିଟି ଅଫ୍ ଆନିମଲ୍ ଆକ୍ଟ
सेंट्रल जू अथॉरिटी वाज एस्टैब्लिश्ड ऑन सेंट्रल जू अथॉरिटी 1992 1986 बोलते को एक्ट एज पर द 1986 एक्ट सर इट वाइल्ड लाइफ एक्ट इट वाज सर एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट एनवायरनमेंट अलाउड 1990 मध्ये चाप रेट इंट्रोड्यूस झाला वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 रो जो अमेंडमेंट हेतला 1991 रे तापर 1991 रे चाप रेट इस्टॅब्लिश झाला ओके सर देखो अमेंडमेंट हेतला वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1991 रे तापर 1992 रे एस्टैब्लिश हला वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल ब्यूरो वाज एस्टैब्लिश्ड इन जून 2007 मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट एंड फॉरेस्ट हैव बीन इंप्लीमेंटिंग द नेशनल लेक कंजर्वेशन प्लान सिंस 2001 बोधे इटा 2001 खया खया चान क्वाड हजी जाऊ छो नेशनल लेक कंजर्वेशन प्लान 2001 तापरे देखो नेशनल गंगा रिवर बेसिन अथॉरिटी वाज कॉन्स्टिट्यूटेड ऑन फेब्रुवारी 2009 अंडर द वाटर प्रिवेंशन कंट्रोल ऑफ पॉल्यूशन एक्ट 1974 एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन 1986 तापरे वाइल्ड लाइफ ट्रस्ट ऑफ इंडिया इज कमिटेड टू द प्रोटेक्शन ऑफ इंडियाज वाइल्ड लाइफ इज कम्स अंडर none of this because it is an ngo okay ngo so answer about d kajin sara lake is located in which neighboring country nepal achi nepal nepal india has launched full bright kalam climate fellowship in association with which following nation france यस कलाम क्लाइमेट पार्टनरशिप सो एडा जस्ट खाली सेही टाइम रे करंट अफेयर थिला लास्ट इयर सेति पे एडा ब्राजाविल डिक्लेरेशन इन रिलेशन टू ब्राजाविल डिक्लेरेशन बी टेक इज सर कंजर्वेशन ऑफ टेरेस्ट्रियल मैरीन एंड एवियन माइग्रेटरी स्पीशीज थ्रू आउट द ईयर एरु केम से ड्रम्प जंप करो तुम्हें ब्रेक्स को समेत पीछे में तो सुनी नहीं आओ मैं जाने नहीं मैं एयर एंड की कुछ प्रोटेक्ट बेनिफिट्स प्रोवाइडेड बाय पीटलैंड इकोसिस्टम ओके सो ब्राजाविल डिक्लेरेशन वाज साइन टू प्रमोट बेटर मैनेजमेंट एंड कंजर्वेशन ऑफ कोवेट सेंट्रल रीजन इन कांगो बेसिन It aims to implement coordination and cooperation between different government sector to protect benefit provided by peatland ecosystem. So peatland ecosystem ko conserve kariya pai basically eta hi Congo basin ko manor. Turtle rehab center which is the first of its kind have been established. Odisha? Odisha. Gahir matha turtle. First of its kind rehabilitation center for freshwater turtle will be inaugurated in Bihar Bhagalpur Forest January 20. Which of the following Indian company are part of alliance to end plastic waste? Bola barso de padhna thila padho PepsiCo Reliance Industry ओके सो लिखा है देखो ओनली इंडियन कंपनी वाज मान एडे कोन ग्लोबल एलायंस तो सेतरी बहुत सारा कंपनी मिशन थी और सिविल सोसाइटी एनजीओ सब मिशन थी सो सेठी गोटे कंपनी मिशी हमर इंडियन कंपनी एज ए पार्टनर रिलायंस इंडस्ट्री सो एतिक हैला करेक्ट हमर क्वेश्चन आंसर थिला बहुत छोटा चैप्टर थिला बट काली रो जो चैप्टर अछि बहुत बड़ो चैप्टर ताकू जस्ट खाली हमें एतरे ओवरव्यू कर देबा जो जिमति हमें काली हमें इजीली ताकू कवर कर परिबा ओके सो काली देखो कौन कौन सब अच्छी मुझे देखे दूची तापरे काली डिटेल पढ़ियो बहुत बड़ा चैप्टर अच्छे
सो इंटरनेशनल कन्वेंशन ओके सो इंटरनेशनल कन्वेंशन रे देखो हमर मेजर एनवायरमेंट इंटरनेशनल कन्वेंशन जो देखिबा बहुत सारा अछि जेमती नेचर कंजर्वेशन आगो देखिबा बहुत सारा अछि सबटु बेसी तापर हैजार्डस मटेरियल तापर लैंड तापर मैरीन एनवायरमेंट तापर एटमॉस्फेयर एमती है कि कैटेगरी की तार अछि देखो आम देखि जो देखिबा नेचर कंजर्वेशन रे यूएनसीईडी आम डिस्कस करा यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस ऑन एनवायरनमेंट एंड डेवलपमेंट तो ये आम बहुत आउ टे डिटेल डिस्कस कर एक्चुअली यूएनसीईडी को आम आगु डिस्कस करवा कथा कि यू चैप्टर लास्ट तेनाली बहुत भलसे बुझाप पड़ो जो जो मैंने बुझन तो आम अलरेडी इकोनॉमी पार्ट में कवर करे जो आम सस्टेनेबल डेवलपमेंट चैप्टर पढ़ी से बढ़िया से डिस्कस करे तो आप थे रिपीट करवा का देख कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी से जो नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी जो अच्छी से तार आम नेशनल लेवल टा कौन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट जोटा सो आम इंटरनेशनल लेवल ले जो कन्वेंशन अच्छी अप्लाई करने अडॉप्ट करने से सब मेजर आम गवर्नमेंट नहीं रामसर कन्वेंशन ऑन वेटलैंड एटा भी जानी कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल ट्रेड इन एंडेंजर्ड स्पीशीज ऑफ फौना एंड फ्लोरा ट्राफिक तापर कन्वेंशन ऑन कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीशीज कोएलिशन अगेंस्ट वाइल्ड लाइफ ट्राफिकिंग इंटरनेशनल ट्रॉपिकल टाइम्बर ऑर्गेनाइजेशन यूनाइटेड नेशन फॉर फॉरम ऑन फॉरेस्ट इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर एंड नेचुरल रिसोर्सेस ग्लोबल टाइगर फोरम सो ए समस्त कहबी जो ये नेचर सब जो ऑर्गेनाइजेशन जी रहा तुम कौन करना तार एटलिस्ट हेडक्वार्टर गुड़ाक तुम आज पोस्ट कर ग्रुप में ओके सो सब हेडक्वार्टर गुड़ा तुम जब जाणी जाइए कल पूरा इजी लगे तुमको तापर देख स्टॉकहोम कन्वेंशन मैंने समस्त हेडक्वार्टर नथिबो जेहेतु गुड़ा गुड़ा गोटे कन्वेंशन सेमती किसी हेडक्वार्टर समस्त नथिबो बट जोटा थी तुम चेक करिबो तापर हैजार्डस मटेरियल देख स्टॉकहोम कन्वेंशन बेसेल कन्वेंशन रोटरडैम कन्वेंशन तो स्टॉकहोम कन्वेंशन क्या चेक करने अच्छी बेसेल क्या अच्छी रोटरडैम कौन पे अच्छी लैंड लैंड रिलेटेड कन्वेंशन बहुत इंपोर्टेंट यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन टू कम्बैट डेजर्टिफिकेशन तापर मैरीन एनवायरनमेंट को लेकिन इंटरनेशनल व्हेलिंग कमिशन अच्छी एटमॉस्फेयर को बेस करके वियना कन्वेंशन एंड मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल देन यूएनएफसीसी यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज तापर देख ये गोटे सेपरेट अच्छी देख नेचर कन्वेंशन में यूएनसीईडी अच्छी से तार गोटे पार्ट कौन यूएनएफसीसीसी तापर काइटो प्रोटोकॉल तो गाइटो प्रोटोकॉल को हमें ऑलरेडी पढ़ी सारे तो ताकू पुणी आउ थे कल डिस्कस करवा सो एटा हमरो कल डिस्कस करवा तो नेक्स्ट आम ये नेक्स्ट 20-30 मिनिट आम कौन डिस्कस करवा ना जो पीटी 365 अच्छी से गोटे पार्ट को आम डिस्कस करवा देख ये विजन आइस पीटी 365 एटा के मे 2019 रु फेब्रुवरी 2020 जाए अच्छी बट तुम जो देख प्रीवियस जो पीटी 365 से भी बहुत सारा इंपोर्टेंट जिनस अच्छी ओके सो ताको भी तुम चेक कर पार देख एटा अच्छी एटा सेम अच्छी बोधे हाँ एटा मे टू एटा एटा कथा मुझे कौच एटा तो आम लाटेस्ट एटा मे 2020 रु जनवरी 2021 ता आगुरी जो अच्छी मे 2019 रु फेब्रुवरी 2020 कौन पे मुझे ना ओसीएस जो प्रीवियस 2018 या 19 क्वेश्चन पचार एनवायरमेंट वन ईयर कि टू ईयर पाखापाखि क्वेश्चन सब एनवायरमेंट रसला तेणु तुमको चेक करने पड़ो तेणु ये जो मुझे समस्त को आडभाइज करी दीटा जाक मेटेरियल को पढ़ आमर दि वर्ष एनवायरमेंटल जो डेवलपमेंट को पढ़ शंकर आयस जो एडिशन अच्छे से कौन 2018 एडिशन टा तेणु प्लस जी ये दि वर्ष तुम पाठ पढ़ीदेव तेल तुम जो अपडेट एजिव ओके सो से देख कौन कौन सब अच्छी देख आमर जो वर्ष जो 365 अच्छी से टाइप रही 10 सेक्शन अच्छी जमी फास्ट है क्लाइमेट चेंज इतने भी देख सेम क्लाइमेट चेंज अच्छी सो ताक मिसेक पढ़ी पार तापर पल्यूशन इतने भी पल्यूशन एमती है कि आमर एबर लास्ट के अच्छी 6 सेक्शन अच्छी एथे भी सेमती 6 सेक्शन अच्छी ओके तो ताकू मिक्सअप करी तुम सब सेक्शन जो अच्छी से सेक्शन वाइज तुम पढ़ सपोज तुम आज पढ़ल पल्यूशन पल्यूशन रई पार्ट पढ़ पार्ट भी पढ़ तो तुम जो नॉलेज लेवल टा आउट बढ़ी जब बहुत इंपोर्टेंट पार्ट अच्छी जमी देख आम एनवायरमेंटल एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट एटा लाटेस्ट बट ए देखा सस्टेनेबल डेवलपमेंट आगु जो पढ़ी
सस्टेनेबल डेवलपमेंट पार्ट को हम देखा देखो वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक अल्टरनेटिव एनर्जी सोर्सेस बायोजेट फ्यूल ओशन एनर्जी जोड़ा कि 2021 ना आउ इवेन तुम बुक रे पाइब कुसुम स्कीम डायरेक्ट देती ये वर्ष ना तेणु ये टाइप रु तुम चेक कर आउ कुसुम स्कीम बहुत इंपोर्टेंट तार कंपोनेंट कौन कौन सब जिन इंपोर्टेंट सो आज जो डिस्कस कले आम कि जो करेन्ट अफेयर अच्छी ताकु नहीं गोटे दुटा टॉपिक ये आम डिस्कस करवा सेंट्रल जू अथॉरिटी आम डिस्कस करते तो पुणी आउ थे तार अपडेट देखा कौन से न्यूज अच्छे देखा ओके सर रिसेंटली कौन है ना मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज रिकॉन्स्टिट्यूटेड द सेंट्रल जू अथॉरिटी टू इंक्लूड एन एक्सपर्ट फ्रॉम स्कूल ऑफ प्लानिंग एंड आर्किटेक्चर दिल्ली एंड ए मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट तो दीटा जाक आम दीज एडिशनल एक्सपर्ट आसवे बोलिक कहूँ सेंट्रल जू अथॉरिटी सो सेंट्रल जू अथॉरिटी विषय में पढ़ले और क्या नहीं ना वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 1992 रे ये कॉन्स्टिट्यूट होता सो इट इज ए स्टैट्यूटरी बॉडी तापर देखो यार स्ट्रक्चर देखो यूनियन मिनिस्टर ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज यार चेयरपर्सन आउ से 10 जन मेंबर आउ मेंबर सेक्रेटरी रोचन 10 जन मेंबर आउ जन मेंबर सेक्रेटरी रोचन ऑब्जेक्टिव तो समस्त जाच नेशनल रिपोर्ट नेशनल जू पॉलिसी 1998 को बेस कर जूलॉजिकल जू रे जो एक्टिविटी होची ताको रेगुलेट कर आउ रेकग्नइज कर डीरेकग्नइज कर जू मानक सब जिन अच्छी ओके सो तापर देख नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क भी न्यूज़ रे अच्छी सो यहाँ देख कांजिया लेक जो अच्छी भुवनेश्वर से नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क आउ यार सिग्निफिकेंस कौन नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क इज द फास्ट जू इन द वर्ल्ड टू ब्रीड व्हाइट टाइगर एंड मेलानिस्टिक टाइगर एंड इज द ओनली कंजर्वेशन ब्रीडिंग सेंटर इन इंडियन पांगोलिन इन द वर्ल्ड ओके तेणु तुम पाखे थी भी तुम जापर जदि ये पार्ट को कवर न कर सो रिसेंटली नंदनकानन जूलॉजिकल पार्ट हाज रिवाइव्ड इट्स इनोवेटिव अडॉप्ट एन एनिमल प्रोग्राम टू मोबिलाइज रिसर्च फॉर एनिमल्स सो दिस इज द अपडेट ऑफ सेंट्रल जू अथॉरिटी एंड नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क तापर देख आउ गोटे अच्छी मैनेजमेंट इफेक्टिव इवैल्यूएशन रिपोर्ट तो ये भी देख मैनेजमेंट इफेक्टिव इवैल्यूएशन रिपोर्ट कौन ना ये कौन है ना मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट क्लाइमेट चेंज कौन कर 146 नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सैंक्चुअरी ताकू बेस कर गोटे रिपोर्ट जनरेट कर रिपोर्ट पब्लीश कर सो हाउ वेल नेशनल पार्क एंड वाइल्ड लाइफ सैंक्चुअरी आर बेइंग मैनेज प्राइमेली नहीं कि से रिपोर्ट पब्लीश कर सो एति तुम जानवा दरकार नेक्स्ट इतने हाइलाइट्स एमती किसी इंपोर्टेंट नुह बट ये आम जो अच्छी प्रोटेक्टेड एरिया जो अच्छी प्रोटेक्टेड एरिया को नहीं कि बहुत सारा न्यूज अच्छी या कि तुम क्वेश्चन भी पड़ी जो टेस्ट होता सो ये सब प्रोटेक्टेड एरिया गुड़ाक सब मन रख सो प्रोटेक्टेड एरिया मैंने नुह जो खाली नेशनल पार्क आ वाइल्ड लाइफ सैंक्चुअरी नुह कम्युनिटी रिजर्व भी आम प्रोटेक्टेड एरिया जाऊँगी तो बेसिकली प्रोटेक्टेड एरिया मैंने देख वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन आक्ट रे एटा एस्टाब्लीश होती वाइल्ड लाइफ सैंक्चुअरी सेमती वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन आक्ट 1972 रे भी सही सेम बेस्रे एस्टाब्लीश होती नेशनल पार्क कम्युनिटी रिजर्व भी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन आक्ट 1972 रे तार जो अमेंडमेंट होती वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन अमेंडमेंट आक्ट 2002 रे एस्टाब्लीश होती तापर टाइगर रिजर्व ये देख केमती एस्टाब्लीश होती सेमती किसी टाइगर रिजर्व भी सही एस्टाब्लीश होती कौन पे नेशनल पार्क और सैंक्चुअरी दैट इज कनसीडर्ड सिग्निफिकेंट फॉर प्रोटेक्टिंग टाइगर कैन भी एडिशनली डेजिग्नेटेड आज टाइगर रिजर्व सो दीज आर गवर्न बाय प्रोजेक्ट टाइगर व्हिच इज एडमिनिस्टर्ड बाय नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी सो टाइगर रिजर्व कौन कनसीस्ट करुच्छे ना कोर आउ क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट को बेस करी कनसीस्ट होती सो देर आर करेन्टली 50 टाइगर रिजर्व इन कंट्री तापर मैरीन प्रोटेक्टेड एरिया या भी डिस्कस करते आम मैरीन प्रोटेक्टेड एरिया इज एन एसेनसीयली ए स्पेस इन द ओशन व्हेयर ह्यूमैनिटीज आर मोर स्ट्रिक्टली रेगुलेटेड दैन सराउंडिंग वाटर सिमिलर टू पार्क ऑन लैंड तापर बायोस्फीयर रिजर्व टोटल 18 बायोस्फीयर रिजर्व इन इंडिया ऑफ व्हिच 13 देसी हाँ 13 ना 12 हो 13 आर पार्ट ऑफ द वर्ल्ड नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व बेस्ड ऑन यूनेस्को मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व प्रोग्राम सो लेटेस्ट बायोस्फीयर रिजर्व किए एडिशनली
आसी तुम चेक कर इवेन मु चेक करथली सेल बदे पन्ना पन्ना हां पन्ना जो एडिशनली है जी ताकू से मध्य प्रदेश पन्ना दैट इज द 13th वन एंड इट इज अ एमएबी सॉरी 12th वन हां सो यूनेस्को जो एमएबी साइट को मु जाई थली सेठी चेक करथली किंतु से 13 टा लिस्ट नथिला 12 ही थिला त एडा मु एक्चुअली कंफर्म कर परली तुम टी चेक करियो तापरे बार्ड सेंचुरी बार्ड 12 এটা 13 টা বল আছে হ্যাঁ সো 12 হি আছে তারপরে দেখো বার্ড স্যাংচুরি আর দা নেচার ফ্যাসিলিটিস দ্যাট এনসোর কনজারভেশন অফ ভেরিয়াস স্পেসিস অফ বার্ড ওকে বার্ড আমরা বার্ড কো কনজার্ভ করিয়া পে বার্ড স্যাংচুরি আছে টোটাল 70 বার্ড স্যাংচুরি অফ ইন্ডিয়া রে আছে তারপরে ন্যাশনাল ন্যাচুরাল কনজারভেশন জোন ন্যাচুরাল কনজারভেশন 2019 টা কি 2019 টা কি এটা না না एनजीटी गोटे कन्स्टिट्यूट करिछि फ्रेश कमिटी टू आसेस वेदर सब रीजनल प्लान फॉर प्रोटेक्शन ऑफ नेचुरल कंजर्वेशन जोन कंसिस्टेंट विथ रीजनल प्लान प्रिपेयर्ड बाय नेशनल कैपिटल रीजन प्लानिंग बोर्ड तो ये जो नेचुरल कंजर्वेशन जोन किए कन्स्टिट्यूट करिछि ना एनजीटी कन्स्टिट्यूट करिछि ताकु बेस करिकि नेचुरल कंजर्वेशन जोन रो इम्पोर्टेंस कौन ना इट इज योर मार्क फॉर कंजर्वेशन रादर दैन रियल इस्टेट सो अकॉर्डिंगली कंस्ट्रक्शन इज अलाउड only for 0.5% of that through for regional recreational activity like regional park and sanctuary tapre protected special agriculture zone to protected special agriculture zone jo achi eta basically tamil nadu government announce karchi kaveri delta region would be declared as a protected areas as protected special agriculture zone so kaveri delta zone comprises of tanjavur tiruvarur nagapattinam podukottai कार्डलोर अरियर कोर एंड त्रिचुरापल्ली डिस्ट्रिक्स तापर देखो टाइगर रिजर्व जो अच्छी ताकू जस्ट इथरे डिस्कशन करले त माइंड रे रही परिबो देखो इथरे टॉप रे देखो नॉर्दर्न पार्ट रे देखो राजाजी टाइगर नेशनल पार्क सब नॉर्थ रे रहला तापर जिम कॉर्बेट तापर पिलबीट तापर दुदुआ तो हमर उत्तराखंड रे चारटा आछंदी ना नहीं चारटा तो हां चारटा देखो उत्तराखंड दुदुआटा यूपी रे अरुणाचल प्रदेश देखो राइट पे पूरा पाके टाइगर रिजर्व तापरे पाके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आसला यूपीएससी रो को पाके नेशनल पार्क कोठी अछि बोल की तापरे देखो मानस टाइगर आसाम तापर आउ किछ नै तापर डायरेक्ट जीवो राजस्थान रणथंबोर टाइगर रिजर्व तापर तोडोबा टाइगर रिजर्व तापर एथरे अछि आउ किछ अछि नगरहल टाइगर रिजर्व नॉर्थ रे अछि तापर बांदीपुर तापर वेनाद तापर मझिरे अछि मधुमलाई सत्यमंगलम तापर लास्ट पूरा पेरियार अछि माने बेसिकली जो टाइगर रिजर्व न्यूज रे अछि सेइ सब दै छि तापरे ई सब आमर प्रोटेक्टेड एरिया सब न्यूज रे अछंती जेमती आमर देखो फास्ट फास्ट लेवल से देछि कोन देछि ना आसाम रे कोकु प्रोटेक्टेड एरिया न्यूज रे अछंती देछि दिब्रु सिखावा नेशनल पार्क एंड बायोस्फीयर रिजर्व सो ऑयल इंडिया लिमिटेड रो डिसीजन टू ड्रिल 7 वेल इनसाइड पार्क हैज रेज कंसर्न सो ए पार्क जो अछि दिब्रु सिखावा नेशनल पार्क इज बाउंडेड बाय लोहित एंड ब्रह्मपुत्र रिवर ऑन द माउथ एंड बाय द दिब्रु रिवर ऑन सदर्न साइड कारण तुम जब देख अरुणाचल प्रदेश और आसाम से आसाम रो मैप जब देख नेशनल पार्क को साइड अच्छे चेक कर तार फॉरेस्ट कौन सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट लिटरल स्वाम्प फॉरेस्ट एंड पैचेस ऑफ वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट मैंने सब टाइप फॉरेस्ट इतने अच्छी फौना बहुत इंपोर्टेंट टाइगर एलिफेंट लियोपार्ड स्मॉल इंडियन साइबेट गैंगेटिक डॉल्फिन स्नो लायन एटसेट्रा इट इज आइडेंटिफाइड एज इंपोर्टेंट बर्ड एंड बायोडाइवर्सिटी एरिया
आउ एटा देखो लार्जेस्ट सालिक स्वाम्प फॉरेस्ट ऑफ नॉर्थ ईस्ट इंडिया इज लोकेटेड इनसाइड दिस रिजर्व सेमती आसाम रे आउ कोन अछि पवित्र वाइल्ड लाइफ सैंक्चुअरी सो याको हम मिनी काजीरंगा बोली कहू हाईएस्ट डेंसिटी ऑफ रहिनो इन द वर्ल्ड एंड सेकंड हाईएस्ट कंसंट्रेशन ऑफ रहिनो इन आसाम आफ्टर काजीरंगा नेशनल पार्क सो पवित्र वाइल्ड लाइफ सैंक्चुअरी कैन डिवाइडेड इनटू थ्री डिस्ट्रिक्ट कैटेगरी फॉरेस्ट ग्रासलैंड एंड वाटर बॉडीज और बिल बाउंड्री इज मेड बाय गरंग बिल ऑन द साउथ एंड रिवर ब्रह्मपुत्र ऑन नॉर्थ फौना है लियोपार्ड एशियाटिक वाटर बफालो जंगल कैट फ्लाइंग फॉक्स वाइल्ड बोर फिशिंग कैट शॉर्ट नोज्ड फ्रूट बैट बार्किंग डियर ग्रे मस्क स्क्रियो एटसेट्रा तापरे काजीरंगा नेशनल पार्क देखो इट वाज रिसेंटली फेसिंग ए सीवियर फ्लड सिचुएशन बेसिकली इट वाज डिक्लेयर्ड एज वर्ल्ड हेरिटेज साइट बाय यूनेस्को इन 1985 ए टाइगर रिजर्व इन 2006 सो टाइगर रिजर्व हिसाब से 2006 रे से पाइला देन एल्सो द पार्क इज रिकॉग्नाइज एज इंपोर्टेंट बर्ड एरिया बाय वाइल्ड लाइफ इंटरनेशनल फॉर कंजर्वेशन ऑफ एविफौन स्पीशीज रिवर किए ब्रह्मपुत्र दीपलू मोर ऑफ दीपालु तापरे मोर धनसी तो ये सब रिवर को तुमको पूरा मैपिंग करके मन रखा पड़ो सो ए फॉरेस्ट फॉरेस्ट देखो सेम जिन थे फ्लोरा फौना इंपोर्टेंट बेसिकली फौना इंडियन राइनोसेरो हलक गिबन टाइगर लियोपार्ड इंडियन एलिफेंट स्लोथ बियर वाइल्ड वाटर बफालो स्वाम्प डियर एटसेट्रा लास्ट इयर 2020 पड़ा मस्क डियर कौटी देखा जाए सो ये गोटे ऑप्शन रे थिला काजीरंगा नथिला मानस नेशनल पार्क ऑप्शन रे थिला तो सेटा भूल हबो मस्क डियर बेसिकली हायर लैटिट्यूड एरिया रे देखा जाए तापर अरुणाचल प्रदेश कौन पे न्यूज रे देखो पाके टाइगर रिजर्व रिसेंटली पाके टाइगर रिजर्व हैज प्रोवाइडेड इंश्योरेंस कवर अगेंस्ट COVID-19 फॉर फ्रंटलाइन स्टाफ इट लाइज इन फुटहिल्स ऑफ ईस्टर्न हिमालय इन द ईस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट ऑफ अरुणाचल प्रदेश तो अरुणाचल प्रदेश रो ईस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट जो अच्छी से लोकेटेड अच्छी आम देखते टी जस्ट आगु ईस्टर्न हिमालय बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट रे ये फॉल करछि और इट इज बाउंडेड बाय बरेली और कामेंग रिवर इन द वेस्ट एंड नॉर्थ एंड बाय पके रिवर इन द ईस्ट फॉरेस्ट सेमिंग एवरग्रीन एवरग्रीन फॉरेस्ट ईस्टर्न हिमालय ब्रॉडलीफ फॉरेस्ट फौना वर्किंग डियर हॉक डियर हॉर्नबिल एलिफेंट एटसेट्रा तापर कर्नाटक बांदीपुर नेशनल पार्क तो बेसिकली कर्नाटक रो पार्ट लोकेटेड अच्छी चारम चमराजनगर एंड पार्ट ऑफ द नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व लार्जेस्ट हैबिटेट ऑफ वाइल्ड एलिफेंट इन साउथ एशिया तो एबे समस्त जानि छ COVID-19 जो होई छि गोटे एनिमल को COVID-19 नै छि कोठी होई छि आज पेपर पढि छ लायन गोडा को कोठी हे जाय छि लायन लायन हमर लायन गोडा कोठी अछन्ति गिर गिर नेशनल पार्क गिर हां तो गिर ने एशियाटिक लायन मानु को कोविड हे जाय छि ओके सो सेठी से इस पे छडा न्यूज रे अछि सो गिर ने गिर रे जो अछि एशियाटिक लायन तारो आयुसीएन स्टेटस कोन एंडेंजर्ड बोधे जाना नहीं एंडेंजर्ड एड़ देखो एड़ तारो इम्पोर्टेंस तार कौन को रिवर काबिनी रिवर इन नॉर्थ एंड मोयर रिवर इन द साउथ काबिनी कहाँ का ट्रिब्यूटरी भवानी काबिनी रिवर रहा ओके काबिनी सर काबिनी सो एड़ देखो एड़ बहुत इम्पोर्टेंट ये जो फॉरेस्ट अच्छी ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट इज प्रोमिनेंट इन बंदीपुर नेशनल पार्क फौना देखो इट इज द थर्ड हाईएस्ट टाइगर डेंसिटी इन इंडिया कोड ताले टॉप रो छि मध्य प्रदेश या काजीरंगा तापर सेकंड डेंसिटी हो छि मिनी काजीरंगा जो छि कोन ता कोचोंदी पवित्र थर्ड रे इटा बंदीपुर टाइगर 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 सर टाइगर डेंसिटी टाइगर मध्य प्रदेश रे फर्स्ट टाइगर ता मध्य प्रदेश को नेशनल पार्क रे सबटु बेसी हो छि बदे सर फिल्बिट रे अछि कारण 3-2 कैंपेन रे से जितिला ना टाइगर पॉपुलेशन डबल होई छि सेठी बोली डबल होई छि बोली बेसी गला सेठी मतलब जे पान पान ना सर सब मिसे के अछि जो 400 केते अछि जे मिसे के अछि पीडीएफ रे अछि सेटा हम टिके पर डिस्कस करिवा एटा सरी जाऊ तापर हम कहबी तुम तापर देखो टाइगर डेंसिटी थर्ड पोजीशन रे अछि इंडियन एलिफेंट लियोपार्ड धोले संबर स्लोथ बियर चित्तल एटसेट्रा कैन बी स्पॉटेड इन बंदीपुर नेशनल पार्क तापर देखो नगर होल नेशनल पार्क सो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट विल प्लेस ए ट्रैफिक मॉनिटरिंग मेकानिज्म फॉर रोड एडजेसेंट टू
एनएनपी एल्सो नोन एज राजीव गांधी नेशनल पार्क टू एंश्योर बेटर कॉम्प्लायंस फॉरेस्ट लॉ बाय मेटोरिस्ट एंड मिनिमाइज रोड किल्स. सो नगरोल नेशनल पार्क इज लोकेटेड इन कोडागु एंड मैसूर डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटक. बंदीपुर मधुमलाई एंड वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आर एडजस्टेड टू नागरहल नेशनल पार्क. सो ये देख ये जो पिक्चर देखी थे ये देख बंदीपुर नागरहल वायनाड आउ मधुमलाई सब पाखापाखि अच्छा. सो नागरहल को आम पढ़ुचे रिवर देख नागरहल रिवर अच्छी फ्लोइंग थ्रू द पार्क एंड ग्रेजुअली जॉइंस द काबिनी रिवर व्हिच इज द बाउंड्री बिटवीन नागरहल एंड बांदीपुर. सो नागरहल आउ बांदीपुर रो बाउंड्री किए डिवाइड करुच्ची काबिनी रिवर मन रख. फौना चितल बा स्पॉटेड डियर इंडियन माउस डियर गोर स्ट्राइप नेकेड एंड रूडी मैंगोज ग्रे लंगूर बोनेट माकाऊ एशियन वाइल्ड डॉग लियोपार्ड टाइगर एटसेट्रा. केरला केरला रहला पेरियार टाइगर रिजर्व लास्ट जो आम देखते पीटीआर पेरियार टाइगर रिजर्व इज लोकेटेड इन हाई रेंजेस ऑफ वेस्टर्न घाट एट थिकेडी केरला. इट इज द हाईएस्ट पीक इन कोटामाला. सो इट इज सिचुएटेड इन कार्डामम हिल एंड पांडालम हिल साउथ वेस्टर्न घाट. रिवर देख ड्रेन बाय मुलायर पंबा एंड पेरियार रिवर. ट्राइबल कम्युनिटी मनन पलियान मलायरन मलापंडरम उराली उलादम. सो ट्राइबल कम्युनिटी भी इम्पोर्टेंट. फॉरेस्ट देखो एवरग्रीन फॉरेस्ट कौन पाई एटा केरला रे सेतमै एवरग्रीन फॉरेस्ट. फौना लायन टेल मकाऊ बोनेट मकाऊ नीलगिरी लंगूर मोहसिर फिश इम्पोर्टेंट एशियन एलिफेंट बेंगल टाइगर इंडियन बिसन संबर डियर स्मूथ कॉटेड ऑटर एटसेट्रा. महाराष्ट्र रे देखो तोडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व. इट इज लोकेटेड इन चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र एंड इज एल्सो महाराष्ट्रस ओल्डेस्ट एंड लार्जेस्ट नेशनल पार्क. तो महाराष्ट्र सब ओल्डेस्ट नेशनल पार्क ना तोडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व. रिवर अंधारी रिवर. फॉरेस्ट साउदर्न ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडियस टिक फॉरेस्ट. फौना लियोपार्ड चितल चिंकारा लांगुर नीलगाई बार्किंग डियर ब्लू बुल स्पॉटेड डियर फ्लाइंग स्क्वायरल स्लोथ बियर गोर धोले एटसेट्रा. राजस्थान रे स्वाई मधुपुर डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान एट द जंक्शन ऑफ आरावली एंड विंध्य हिल रेंज. सो आरावली और विंध्य जो हिल रेंज अच्छी तार जंक्शन रे रणथंबोर टाइगर रिजर्व पाइबो. सो 1973 रे एडा प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व वन ऑफ द डिक्लेयर हिची टाइगर रिजर्व हिसाब रे. सो ए जो रिवर अच्छी देखो बहुत इंपोर्टेंट. इट इज बाउंडेड टू द नॉर्थ बाय बनस रिवर एंड टू द साउथ बाय चंबल रिवर. सो आमर नॉर्थ रे बनस रिवर होउची साउथ रे चंबल रिवर होउची. सो इट इज द ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट एसोसिएटेड. देन बेंगल टाइगर रहउची इंडियन लियोपार्ड वाइल्ड बोर संबर स्ट्रिप्ड हाइना. स्ट्रिप्ड हाइना कौन एटा जेते सब तुमको नुआ नुआ लागिवो ताको तुम सर्च करबो हाइना ओडा ओडे डेंजर डेंजर डॉग गोडा बडो बडो ओडा. ओके तुम पोस्ट कर दो तो ग्रुप रे मुडी देखिबी. सर मु से खतरो के खिलाड़ी रे देखी थिली. हां मु देखिन ना मते ये देखेबो सेठी पोस्ट करियो. तापरे सदन प्लेन ग्रे तो हेटा बग रेसस मकाऊ मुगर क्रोकोडाइल एंड चीतल. तापरे तमिलनाडु रे देखो इट इज इन द नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट ऑफ तमिलनाडु. इट हैज ए कॉमन बाउंड्री विथ वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी केरला ऑन द वेस्ट एंड बांदीपुर टाइगर रिजर्व कर्नाटक ऑन नॉर्थ. तो दीटा हमरो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वायनाड आउ बांदीपुर टाइगर रिजर्व सहित से बाउंड्री प्रोवाइड करुची. इट इज द पार्ट ऑफ द नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व द फर्स्ट बायोस्फीयर रिजर्व इन इंडिया डिक्लेयर्ड इन 1986. सो इथे देखो मोयर रिवर. मोयर रिवर इज एसोसिएटेड. तुमको डायरेक्टली केबे पचारिबो जे मधुमलाई टाइगर रिजर्व कोठी अछि किबा तार सिग्निफिकेंस कम पचारिबो किंतु से रिवर टा इंपोर्टेंट सेति पे से रिवर को देखो सेपरेट करकी देछि. तापर फौना हला टाइगर एलिफेंट इंडियन गोर पैंथर संबर स्पॉटेड डियर बार्किंग डियर माउस डियर कॉमन लंगूर मलाबार गैंड स्क्वायरल वाइल्ड डॉग मंगूज जंगल कैट हाइना एटसेट्रा. तापर लास्ट देखो उत्तराखंड गंगोत्री नेशनल पार्क. So recently Uttarakhand allowed forest land transfer in Gangotri National Park for development of road to make movement of ITBP personnel near China border. So Gangotri Glacier, the origin of River Ganga, is located inside Gangotri National Park. It is the cyclical of high altitude system which
decisive influence from trans-Himalayan elements in both physical and biological characteristics. एथरे देखो भागीरथी रिवर एसोसिएट हेकि अछि स्नो लियोपार्ड भराल ब्लू शिप ब्लैक बियर ब्राउन डियर हिमालयन मोनाल हिमालयन स्नोकॉक स्नोकॉक हिमालयन थर मस्क डियर एटसेट्रा सो गंगत ए देखो क्वेश्चन पढिथला मस्क डियर ओके तनु देखो एते सब जिंस पढले मस्क डियर कोड देखैला गंगोत्री नेशनल पार्क तनु एटा हाई अल्टीट्यूड रे देखा जाय ओके तापर नेक्स्ट हम परे पढिबा फ्लोरा एंड फौना आउदने पढिबा तो एबे हमें जस्ट लास्ट डिस्कस करिबा कोडा ना टाइगर टाइगर सेंसस को हमें जीवा बायोडायवर्सिटी टाइगर स्टेटस रिपोर्ट 2018 टाइगर आईयूसीएन स्टेटस कौन एंडेंजर्ड सो फोर्थ टाइगर सेंसस रिपोर्ट स्टेटस ऑफ टाइगर को प्रेडेटर प्रे एंड देयर हैबिटेट 2018 सो दैट काउंट ऑफ टाइगर इन इंडिया हैज राइजन टू 2967 इन 2018 फ्रॉम 2226 इन 2014 सो रिपोर्ट असेसेस द स्टेटस ऑफ टाइगर इन टर्म्स ऑफ स्पेशियल ऑक्युपेंसी एंड डेंसिटी ऑफ इंडिविजुअल पॉपुलेशन अक्रॉस इंडिया सो टेक्नोलॉजी यूज्ड इन दिस असेसमेंट एम स्ट्राइप और कैटराट ओके सो एम स्ट्राइप कौन मॉनिटरिंग सिस्टम ऑफ टाइगर इंटेंसिव प्रोटेक्शन एंड इकोलॉजिकल स्टेटस तो इथरे जीपीएस आउट जीपीएस बाय जियोटैग टेक्नोलॉजी यूज करकी एई मॉनिटरिंग कराउची आउ कैटराट रे कोन होची ना कैमरा यूज कराउची कैमरा ट्रैप डाटा रिपोजिटरी एंड एनालिसिस टूल सो फॉर ऑटोमेटेड सेग्रीगेशन ऑफ कैमरा ट्रैप फोटोग्राफ्स टू स्पीशीज सो ड्यूरिंग द रिलीज ऑफ द रिपोर्ट ए वाटर एंड फॉडर स्कीम वाज प्रपोज्ड विद इन द रिजर्व सो दैट fewer animals stray out of these reserve and minimize animal human animal human conflict so ethre dekho it is crucial to keep track of their number as global tiger forum an international collaboration tiger bearing country has set a global doubling the count of wild tiger by 2022 so india is already achieved the targeting of doubling the count so key finding dekho sabuto important टोटल 2967 अछि इंडिया होस्ट करछि 70% ऑफ वर्ल्ड टाइगर टाइगर वी आर ऑब्जर्व टू बी इंक्रीजिंग इन एट द रेट ऑफ 6% पर एनम नियरली ए थर्ड ऑफ इंडियास टाइगर्स आर लिविंग आउटसाइड टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश हैज मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइगर रिजर्व फॉलोड बाय कर्नाटक उत्तराखंड ओके फर्स्ट सेकंड थर्ड मन रखिबो देन नॉर्थ ईस्ट हैज सफर्ड लॉसेस इन पॉपुलेशन टाइगर स्टेटस इन छत्तीसगढ़ झारखंड एंड ओडिशा हैज स्टेडीली डिक्लाइन लार्जेस्ट कंटिग्युअस टाइगर पॉपुलेशन को उठी अछि इन द वर्ल्ड अबाउट 724 टाइगर वाज फाउंड इन वेस्टर्न घाट नगर हॉल बांदीपुर वेनाड मुदुमलाई सत्यमंगलम बीआरटी ब्लॉक सेकंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन ऑफ अबाउट 604 टाइगर वाज फाउंड अक्रॉस उत्तराखंड एंड वेस्टर्न उत्तर प्रदेश राजाजी कॉर्बेट रामनगर पीलबीट दुधवा ब्लॉक ओके सो कॉर्बेट टाइगर रिजर्व इन उत्तराखंड हैज द हाईएस्ट टाइगर डेंसिटी इन द वर्ल्ड हाईएस्ट टाइगर डेंसिटी ओके सो टाइगर पॉपुलेशन इथे देनी टोटल हाईएस्ट टाइगर डेंसिटी कॉर्बेट टाइगर रिजर्व रे अछि पॉपुलेशन इथे देइ नथिबो सो नियरली 17 ऑफ 50 रिजर्व्स आर अप्रोचिंग द पीक ऑफ देयर कैपेसिटी एट सस्टेनिंग देयर पॉपुलेशन सो फैक्टर अछि फैक्टर इथे इंपोर्टेंट तो एटा एते इंपोर्टेंट नो तो इंडियन टाइगर और रॉयल बंगाल टाइगर जो अच्छी तार स्पेसीज विषय ठीक है जानिबो इट इज द टाइगर स्पेसीज नेटिव टू इंडिया स्टेटस एंडेंजर्ड आउ लार्जेस्ट पॉपुलेशन ऑफ बंगाल टाइगर आर इन इंडिया बट देयर आर सम स्मॉलर ग्रुप इन बांग्लादेश नेपाल एंड भूटान इट मे आल्सो प्रेजेंट इन चाइना एंड बर्मा इंडिया तो 70% टाइगर आर बोथ फ्लैगशिप एंड अम्ब्रेला स्पेसीज एज ए फ्लैगशिप स्पेसीज दे आर इंपॉर्टेंट फॉर कंजर्वेशन एंड एज अम्ब्रेला स्पेसीज टाइगर कंजर्वेशन लीड टू कंजर्वेशन ऑफ अदर स्पेसीज तेणु अम्ब्रेला स्पेसीज क्या कहवा जो स्पेसीज जितेबाला आम गोटे कंजर्वेशन करवा गोटे स्पेसीज को तार रिलेटेड अदर स्पेसीज मान भी कंजर्वेशन हो पारे टाइगर इनहिबिट 13 कंट्री मन रखियो बांग्लादेश भूटान कंबोडिया चाइना इंडिया इंडोनेशिया लायोपीडिया मलेशिया म्यांमार नेपाल रूसिया थाईलैंड वियतनाम इन 2010 द कंट्री प्लेज टू डबल द नंबर टाइगर बाय 2022 एटा स्टेटस देख लो अपेंडिक्स 1 2
रिलेटेड न्यूज कंजर्वेशन असर्ट टाइगर स्टैंडर्ड कैट्स इंडिया हैज डिसाइडेड टू एक्सटेंड कैट्स अक्रॉस ऑल टाइगर रिजर्व फॉर फर्दर स्ट्रेंथनिंग एंड इंप्रूविंग मैनेजमेंट इंटरवेंशन दिस ब्रिंग इंडिया टोटल नंबर ऑफ रजिस्टर्ड साइट इन 94 इंक्लूडिंग आउटसाइड ऑफ द टाइगर रिजर्व तापरे TX2 टाइगर कंजर्वेशन अवार्ड सो से जो कहला TX2 इज द ग्लोबल अवार्ड व्हिच वाज सेट अप इन 2010 इन सेंट पीटर्सबर्ग टाइगर समिट बाय इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन वर्किंग फॉर टाइगर कंजर्वेशन लाइक WWF UNDP IUCN ग्लोबल टाइगर फंड कैट्स एंड लायन शेयर सो TX2 स्टैंड्स फॉर टाइगर टाइम्स 2 सो एथरे टारगेट दिया गला दीटा अवार्ड दिया गला टाइगर कंजर्वेशन एक्सीलेंस अवार्ड आउ देला TX2 अवार्ड सो टाइगर कंजर्वेशन एक्सीलेंस अवार्ड देखो ट्रांस बाउंड्री मानस कंजर्वेशन एरिया comprising Manas National Park in Assam and Royal Manas National Park in Bhutan on this award. Tapre TX2 award Philbit Tiger Reserve in Uttar Pradesh on this award for doubling its population. So eta year connectivity across kaha se korchi Tarai Arc landscape of India and Nepal its southern boundary is marked by river Sarda and Khakra. Tapre a gote news ochi last Kaji 1068 इट इज इंडियाज ओनली गोल्डेन टाइगर फाउंड इन काजीरंगा नेशनल पार्क ऑफ आसाम तो काजी 106F वाज इन न्यूज व्हाट इज इट क्वेश्चन आसो सो इट इज ए गोल्डेन टाइगर सो गोल्डेन टाइगर इज ऑल्सो कॉल्ड टेबी टाइगर और स्ट्रॉबेरी टाइगर इज ए टाइगर विथ कलर वेरिएशन कॉज्ड बाय रिसेसिव जीन ए येलो स्किन ऑफ टाइगर इज कंट्रोल्ड बाय सेट ऑफ अगोटी जीन व्हाइल द ब्लैक स्ट्रिप्स आर कंट्रोल्ड बाय टेबी जीन्स एंड देयर एलील्स So suppression and any of these genes may lead to color variation in tiger. So golden tiger, the characteristics are blonde and pale golden color and reddish strip in place of black like normal tiger. Concern con their rare skin tone is result of excessive inbreeding. So inbreeding is defined as probability of two alleles in an individual being identical to descent is normally the result of mating related individual. So KG106F ko mone rakhibo. सो आज पे एतिकी आ कार किछ क्वेश्चन अछि यदि को आर्टिकल 223 आर्टिकल 223 कोन कहू छी अपॉइंटमेंट ऑफ सीनियर मोस्ट जज एक्टिंग चीफ जस्टिस न्यूज रे थिला कि नहीं एक्टिंग चीफ जस्टिस तो एक्टिंग चीफ जस्टिस को अपॉइंटमेंट करू छी कि आर्टिकल 223 तनो सेडा न्यूज रे अछि ओके सो आज पे एतिकी ताले थैंक यू ऑल ऑफ यू गुड नाइट Thank you, sir. Thank you, sir. Today we open for the last time.